तो हेलो गाइस, हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। वो एक ट्रैक्टर है, इसके साथ तो एक बेल्टर भी है। वाह, ये देखो, इसको रोड भी कर सकते हैं। ये देखते हैं। वाह वाह वाह। और ये क्या है? वो एक ट्रॉली है, इसके साथ तो इसमें तो हाथी का बच्चा भी है। नो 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 नो। देखते हैं और क्या क्या मिलता है। ओ ये क्या है? ओ ये तो एक ट्रैक्टर है। वाह। ओ ये तो जेसीबी भी गिर गई है। देखते हैं ये क्या करते हैं। देखते हैं और क्या मिलता है। और ये भी एक ट्राली है। ओ नो। और देखते हैं क्या मिलता है। ओ ये तो एक मोटरसाइकिल है। और देखते हैं क्या क्या मिलता है। ओ ये तो एक चूजा है। ये देखो। वाह। ये क्या है? ये भी एक ट्राली है। इसको हम ठीक कर देते हैं। वाह। और देखते हैं क्या मिलता है। ये भी एक ट्राली है। वाह। और देखते हो, ये तो एक हेलीकॉप्टर है। ये भी मिला हमें। वाह। और देखते हैं क्या क्या मिलता है। और ये भी एक हेलीकॉप्टर है। ये क्या है? और ये एक चिंची है। और देखते हैं क्या क्या मिलता है। ओ ये भी एक कार है, पुलिस कार है। और देखते हैं क्या, ये क्या है? ओ ये तो एक मोर है। वाह। और देखते हैं क्या मिलता है। ओ ये तो एक जेसीबी है।